अच्छा थोड़ा नमक डाल। ठीक है। मैं थोड़ा सा हल्दी भी डाला और गैस का थोड़ा टेम्परेचर कम कर, क्योंकि थोड़ा आंच कम रहता है ना तो अच्छा बनता है। तो दही डाला इसमें, तो दही डालना अच्छा लगता है, दही डालेगा तो खाने में अच्छा लगता है, टेस्टी आता है। आगे ठीक है। बनाना तो कभी है नहीं, बैक्टोरी रेगुलर करना है।